खा रहे हो? क्या है आज? बताओ। गंगा दशहरा है आज, इसलिए जलेबी खा रहे हो। ओ भैया, कौन लेके आया ये जलेबी? कौन लाया? बाबा। मेरे लिए नहीं लाए क्या? आपके लिए ला देंगे ये बाबा। अच्छा, आपको बाबा प्यार करते नहीं करते? करते तो नहीं करते, बस मुझे नहीं करते, बस तुम्हीं को करते हैं, इसलिए लाते हैं। और भाई